नमस्कार दोस्तों, अगर आप जो है बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं और जब उसका कॉलम का जो कास्टिंग करते हैं ना, उस समय जो है जब स्लैब के लेवल में आते हैं तो स्लैब के लेवल में कॉलम भी रहता है मेरा। तो उस कॉलम का जो टॉप सरफेस होता है, उस टॉप सरफेस मैंने मैक्सिमम जगह देखा है कि उसको जो प्लेन कर देता है, जैसा स्लैब को प्लेन करते हैं उस तरह उसको भी प्लेन करता है। तो मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ, क्या वो प्लेन होना चाहिए? अगर हाँ या ना तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिख करके बोल सकते हैं। लेकिन मैं जहाँ तक देखा हूँ और मैं जैसा करवाता हूँ, उस सरफेस को जो है थोड़ा सा जो है रफ़ रखा जाता है। मतलब कॉलम का जहाँ पे है, कॉलम का इनर पार्ट को जो है उसको रफ़ रखा जाता है। हम आपको दिखा रहे हैं और आपको वीडियो भी दिखाएंगे, साइट में कैसे मिस्टेक करते हैं वो वीडियो भी दिखाएंगे, और जहाँ प्लेन रख दिया और रफ़ रखना चाहिए उसका भी वीडियो दिखाएंगे। तो सबसे पहले हम जो है एग्जांपल लेकर चलते हैं। जैसे मान लीजिए ये मेरा जो है कॉलम जो है, ये मेरा ग्राउंड लेवल से है, ठीक है, ये कॉलम हो गया मेरा। देखिए फिर से बोलूँगा, ये मैं एग्जांपल ले रहा हूँ। तो ये जो स्लैब लेवल में जब मेरा जो कास्टिंग होता है ना, कास्टिंग हुआ, कास्टिंग स्लैब लेवल में हो गया, तो ये कॉलम तो ऊपर तक जाएगा। तो रेनफोर्समेंट जब इसका ऊपर तक जाते रहता है तो ये कास्टिंग होते समय इसी पार्ट में बता रहा हूँ, ये वाला पार्ट को कैसा रखना चाहिए। और इसको जो है आप जो है प्लेन बिल्कुल ना रखें। इसको जो थोड़ा सा जो है जब कास्टिंग कर रहे हैं, कंक्रीट गिरा आया है, उस समय जो करनी से थोड़ा सा जो इसको जो है रफ़ कर दीजिए, रफ़ खुरदुरा टाइप पे इस तरह कर दीजिए। और आप तो जानते ही हैं कंक्रीट में प्लेन जॉइंट जो है बिल्कुल नहीं देना चाहिए, हमेशा जो है रफ़ जॉइंट देना चाहिए। तो अब हम बताते हैं, इसका थोड़ा सा व्यू लेते हैं। इस तरह से देखिए, थोड़ा अगर मेरा एक कॉलम था तो ये वाला पार्ट जो है इसको का आपका जो रेनफोर्समेंट जाया हुआ रहेगा, रेनफोर्समेंट सब रहेगा इसको करके इस तरह से रहेगा रेनफोर्समेंट। तो यही जो है अभी हम रेनफोर्समेंट हटा देते हैं। तो इसके बीच वाला जो पार्ट रहता है आपका जो है ये वाला पार्ट, इसी बीच वाला पार्ट को आपको जो है रफ़ रखना है। एग्रीगेट से ही, उसमें और कुछ देना नहीं है, थोड़ा सा रफ़ टाइप का रहेगा, खुरदुरा टाइप का। ठीक है दोस्तों, तो क्योंकि जब इस पे जो है फिर क्या करते हैं हम लोग जो है यहाँ पे जो है इसको कास्टिंग करते हैं स्टार्टर के लिए। अगर आप नया चीज़ सुन रहे हैं तो इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ, वो आपको लिंक मिल जाएगा मेरा आई बटन में। तो स्टार्टर जो कास्टिंग करते हैं 75 mm से 100 mm तक जो है उसको भी थोड़ा सा जो रफ़ रखना है, यानी तो ऐसे रखिए। नहीं तो क्या करते हैं बहुत जगह बीच में जो है एक थोड़ा सा जो है इस तरीके से बटन लगा देते हैं, जिससे कि वो जॉइंट, कंस्ट्रक्शन जॉइंट, ये आपका नीचे से रहेगा, इस तरीके से बना देते हैं। आप जैसा कि देख भी रहे ऐसे रहता है। तो अब जो है चलते हैं, आपको वीडियो की तरफ ले चलते हैं जहाँ साइट पे जो है इस तरह का काम होता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि साइट में जो है पूरा प्लेन रखा गया है। जो कंस्ट्रक्शन जो इस स्लैब का जो कास्टिंग हुआ है, इस स्लैब का कास्टिंग को जो है पूरा प्लेन कर दिया गया कॉलम के टॉप सरफेस में, जबकि जो है ऐसा नहीं होना चाहिए, ये जो गलत तरीका है। तो हमें क्या करना होता है कि जब भी जो है कास्टिंग कर रहे होते हैं, कंक्रीट जब पोरिंग हो रहा था, उसी समय उस सरफेस को आपको रफ़ करना है। तो कॉलम का जो है टॉप सरफेस को स्लैब लेवल में उसको जो है रफ़ करना है। तो ये सारा बिग मिस्टेक जो है साइट में जो है ज़्यादातर जो है लोग करते हैं। तो मेरा जो जैसा कि आज का टॉपिक भी वही है कि बिग मिस्टेक ऑफ कॉलम टॉप सरफेस एट कंस्ट्रक्शन साइट। तो हम चलते हैं कि जहाँ पे आपने तो प्लेन देख दिया, लेकिन करना क्या है। अब चलते हैं, आपको एक और वीडियो दिखाते हैं जिसमें जो है उस सरफेस को जो है पूरा जो है कॉलम के एरिया के पास जो है स्लैब लेवल में जो है पूरा रफ़ करके रखा हुआ है। क्योंकि जब इसका फिर जब हम स्टार्टर के लिए जो फ्रेम लगाएंगे, फिर उसमें जो कंक्रीट पोरिंग करेंगे, उसको कंपैक्शन भी करना है। कंपैक्शन के साथ उसमें जो है आप जो है बटन टाइप का जो है रख दीजिए रफ़ जॉइंट के लिए, जिससे कि जब उसका जो है आपका
कॉलम का जो है जब फ्रेम लगाएंगे, अब एक क्वेश्चन आता है कि भाई स्टार्टर क्यों कास्टिंग करते हैं, जबकि ज़्यादा तो हाइट होता नहीं, इसलिए स्टार्टर कास्टिंग करते हैं क्योंकि कॉलम का जो फ्रेम लगाने में जो है ना बहुत ही आसानी होता है। नहीं तो कॉलम का फ्रेम अगर ऐसे ही बिना स्टार्टर का लगाएंगे तो जो आपका जो खिसक सकता है, और इस केस में क्या होता है कि आप एक जो है स्ट्रॉन्ग बेस आपको मिल गया स्टार्टर, तो उस वजह से जो है आपका फ्रेम लगाने में कोई भी तरह का परेशानी ना होगा। तो जब भी चाहे कंक्रीट का कास्टिंग जब भी हो रहा है, चाहे वो स्लैब का हो, चाहे वो बीम का हो, चाहे कॉलम का हो, चाहे रिटेनिंग वॉल का हो, चाहे जो भी हो, अगर आप इन फ्यूचर में और उसका कास्टिंग करना चाह रहे हैं तो हमेशा याद रखिए कंस्ट्रक्शन जॉइंट जो है आपका जो है जॉइंट कंक्रीट में ज़रूर से ज़रूर दीजिए, और उस चीज़ को आप प्लेन बिल्कुल मत रखिए और उसको जो है रफ़ करके रखिए। ये चीज़ क्लियर है दोस्तों। तो मेरा बस वही कहना है कि आपको जो है इस चीज़ का जो है साइट में जो है ध्यान रखना है, कोई भी तरह का जो है मिस्टेक बिल्कुल ना हो, क्योंकि अगर आप जो है साइट में नहीं देखेंगे, अगर लेबर को नहीं बोलेंगे तो उससे क्या होगा कि आपका जो उस चीज़ को जो है प्लान कर देगा, फिर जो कि जो है एज़ पर जो है टेक्निकल जो है कंस्ट्रक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से जो वो जो सही नहीं है। तो आप हमेशा जो है कॉलम का जो है टॉप सरफेस स्लैब लेवल में हो चाहे उसका मिड लेवल में हो, उसको थोड़ा सा जो है रफ़ ज़रूर से ज़रूर रखिए। इस चीज़ का आप जो ज़रा ध्यान रखिएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। अगर इस चीज़ को लेकर के कॉलम से कुछ भी तरह का और चीज़ कुछ डाउट है तो आप जो है हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिख सकते हैं। और इस वीडियो में कॉलम से लेकर के जैसे कि आपका उसका स्टार्टर क्यों देना पड़ता है और कॉलम का कास्टिंग कैसे होता है, उससे पहले जो कॉलम का जो है अलाइनमेंट सब कैसे चेक करते हैं, सारा लिंक जो है मेरा आई बटन में दिया हुआ, आप वहाँ जो है देख सकते हैं। दूसरा चीज़ क्या मैं बोलना चाह रहा हूँ कि आपको अगर कुछ भी तरह का डाउट है आप जो है बेझिझक जो है मुझे जो है ईमेल कर सकते हैं। आपको मेरा ईमेल आईडी कहाँ से मिलेगा, ईमेल आईडी में देखिएगा जहाँ मेरा जो है अबाउट ऑप्शन है, मतलब मेरे बारे में जो है मैं जहाँ पे लिखा हुआ हूँ तो उसके नीचे में जो है वहाँ पे मेरा जो है ईमेल आईडी आपको जो है मिल जाएगा, और वहाँ पे मेरा बहुत सारा लिंक मिल जाएगा। आपका ट्विटर का हो गया, इंस्टाग्राम का होगा, बहुत सारा चीज़ आप वहाँ पे जा कर के मुझे जो है देख सकते हैं। कुछ और चीज़ें कुछ अगर जानकारी लेना, अगर मुझसे और जोड़ना है तो दोस्तों तो ये आज का इतना ही टॉपिक है। और फिर से एक बार बोलना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और जैसे ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो उसके बगल में एक बेल आइकन भी बन जाएगा, उसको भी क्लिक कर दीजिएगा। तो उससे बेनिफिट बस यही है कि जब जो है सिविल इंजीनियर दीपक कुमार को एक नया वीडियो अपलोड करेगा तो सबसे पहले जिस समय अपलोड किया उसके तुरंत बाद जो है आपको नोटिफिकेशन में शो करेगा कि हाँ कि सिविल इंजीनियर जो एक वीडियो अपलोड किया है उसको आप जो है देखिए। ठीक दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।